के अभाव में शरीर की इच्छाओं के अधीन होकर जीना मानसिक व्यवहार कहलाता है पार्थ। पशु पक्षी जल जीव श्रेणी में आते हैं पार्थ। नीति और परंपराओं का विचार करके जीता है सात्विक जीवन कहते हैं पार्थ। ज्ञान है, विचार करने की शक्ति है, तो वो मन और शरीर की शूद्र इच्छा बंधा रहता है। तीनों गुणों की न्यून या अधिक मात्रा के मेल से मनुष्य का स्वभाव बनता है, दूसरे मनुष्य से भिन्न होता है। दुर्योधन, शासन, बुधन के भीतर स्थित गुणों का विश्लेषण करो पार्थ। परंतु उसका वहन नहीं